الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله حمد و صلات کے بعد ماہ نور و سرور ماہ رمضان المبارک کی بابرکت پرکیف خوبصورت گھڑیاں اللہ نے ایک دفعہ پھر امت مسلمہ کو نصیب کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کو عالم اسلام کے لیے باعث خیر و برکت اور اس کی رحمتوں کے صدقے اللہ تعالیٰ امت کو عروج اور باقبن عطا فرمائے۔ آج رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیوں میں پہلی تربیتی نشست ہے۔ آج کی گفتگو میں عقیدہ توحید کے تعلق سے چند گزارشات آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہیں، اور میں نے یہ عرض کرنا ہے کہ عقیدہ توحید انسان کی زندگی پر کس طرح کے روحانی اثرات مرتب کرتا ہے۔ جس عقیدے کا انسان ہوتا ہے، جس نظریے کو وہ مانتا اور جانتا ہے، اس کے لازمی اثرات اس کی روحانی زندگی پر ہوتے ہیں۔ اسلامی عقائد میں سے بنیادی عقیدہ عقیدہ توحید ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں اسے یکتا اور تنہا ماننا، ذات و صفات میں کسی کو کبھی شریک نہ ٹھہرانا، یہ عقیدہ توحید ہے۔ اسی نظریے کی تبلیغ کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کرام علیہم السلام کو مبعوث فرمایا۔ یہی عقیدہ توحید ہے جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کامل غلامی سے بندہ مومن کو نصیب ہوتا ہے، اور پھر وہ انسان کی زندگی میں اور اس کی طبیعت میں انقلاب برپا کر دیتا ہے۔ قرآن حکیم کی معروف مختصر جامع اور انتہائی بابرکت سورہ سورہ اخلاص عقیدہ توحید کو بیان کرتی ہے۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، قل ہو اللہ احد، تم فرماؤ وہ اللہ ہے اور وہ ایک ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ لم یلد ولم یولد، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ پیدا کیا گیا ہے۔ ولم یکن لہ کفواً احد، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں، اس کا کوئی جوڑ نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک ہے، اللہ تعالی بے نیاز ہے، کھانے سے، پینے سے، تھکن سے، سونے سے، جاگنے سے، اونگ سے، اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی نہ کوئی اولاد ہے، نہ اس نے کسی کو جنا ہے، نہ وہ جنا گیا ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں۔ یہ مضبوط عقیدہ ہو، کائنات کا خالق، مالک، رازق، عزتیں اور ذلتیں جس کی حکمت کا تقاضا ہیں وہ اللہ تعالی ہے۔ اپنے بندوں پر نہایت مہربان ہے، کرم فرمانے والا ہے، رحمتیں کرنے والا ہے، غلطیوں سے درگزر کرنے والا ہے، دنیا اور آخرت میں اپنے بندوں پر رحمت کی نظر کرنے والا ہے۔ وہ کریم مالک جو دریاؤں میں مچھلیوں کو، جو بلوں میں چیونٹیوں کو، پتھروں میں کیڑوں کو، جو ہر کونے میں ہر مقام پہ بسنے والے انسانوں کو رزق عطا کرتا ہے، مالک حقیقی ہے، خالق حقیقی ہے، رازق حقیقی ہے،
रहमान है, रहीम है, करीम है, सत्तार है, गफ्फार है। वो अपनी शानों, सिफतों, कमालात और अस्माए मुबारका में हर लिहाज से बुलंद बाला है, यकता व तन्हा है और इतना करीम है कि जिस तरह का बंदा उसके साथ गुमान करता है, मालिक उसी तरह का उसके साथ मामला फरमा देता। मांगने वालों को रिस्क भी देता है, इज्जत भी देता है, सेहत भी देता है, औलाद भी देता है, उम्र भी देता है, और देता है तो बेहिसाब ही देता है, और देता है तो फिर इतना देता है, इतना देता है, इतना देता है कि इंसानियत लेते लेते थक जाती है, लेकिन मालिक की अताएँ जारी रहती हैं। फरमाया, बस एक बात का ख्याल रखना, किसी को उसका शरीक ना ठहराना। बहुत ज़्यादा तफसीलात नहीं, मुस्लिम शरीफ की एक हदीस, हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जो अल्लाह ताला से इस हाल में मिला, जिसने गोया बरोज़े क़यामत रब से इस हाल में मुलाकात की कि वो किसी को अल्लाह का शरीक नहीं ठहराता था, तो बंदा जन्नत में जाएगा, ख़त्म हो गई बात। और फरमाया, जिसने अल्लाह से इस हाल में मुलाकात की कि माज़ल्ला वो किसी को अल्लाह का शरीक ठहराता था, वो बंदा दोज़ख़ में जाएगा। रसूल रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस खूबसूरत जामे और मानवियत से भरपूर रवायत ने अकीदा तौहीद पूरे का पूरा समेट के रख दिया, और उसके जो नताएज हैं और उसका जो लाजमी और आखिरी नतीजा है वो भी बयान कर दिया कि अकीदा तौहीद और रिसालत का कायल जन्नती है, और अगर किसी मकाम पर माज़ अल्लाह अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात में कोई किसी को शरीक समझता है तो वो जहन्नमी है। अब ये अकीदा तौहीद के इंसान अल्लाह को वहदहु ला शरीक माने, अल्लाह को बेनियाज माने, अल्लाह तबारक व तआला को ही राज़िक और खालिक माने, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर ही उसका भरोसा हो, फिर अगर अकीदा तौहीद उसका मजबूत हो तो उसकी रूहानी ज़िंदगी पर उसके असरात क्या होते हैं? 10 बातें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ करनी है। अकीदा तौहीद के जो रूहानी असरात हैं इंसान के वजूद को, रूह को, जहन को कुव्वत और तवानाई जो ये अकीदा देता है, वो 10 बातें अल्लाह की तौफीक से आपकी खिदमत में अर्ज़ करने जा रहा हूँ कि ताकतवर तरीन और मजबूत तरीन और वसीउ ज़हन और वसीउ कल्ब और वसीउ मिजाज शख्सियत अकीदा तौहीद तरतीब देता है। सबसे पहली बात यह है कि जब कोई इंसान अल्लाह की तौहीद का मानने वाला होता है तो वो तंग नज़र नहीं होता, लिसानी बुनियादों पर, इलाकाई बुनियादों पर, रंगो नस्ल की बुनियाद पर तकसीम नहीं होता। क्यों नहीं होता? इसलिए कि वो उस रब का मानने वाला है जिसने ज़मीन व आसमान को बनाया। तंग नज़री नहीं पैदा होती अकीदा तौहीद की बरकत से, तो मुसलमान कभी तंग नज़र नहीं होता। अकीदा तौहीद का मानने वाला, तौहीद और रिसालत का मानने वाला, दरवाज़े रसूल की गदाई करने वाला, उसकी सोच बहुत बड़ी होती है, दिल बहुत बड़ा होता है, उसका मशरब वसी व ज़र्फ़ी होता है, उसके मिजाज में वसत होती है। इकबाल कहने लगे, बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवि है, तेरे बाजुओं के अंदर जो ताकत है वो अल्लाह की तौहीद की है। अब उसका नतीजा क्या है? बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कवि है, अब तू किसी वतन में बंद नहीं हो सकता। इस्लाम तेरा देश है और तू मुस्तफ़वी है, फिर सारी दुनिया तेरा वतन है क्योंकि सारी धरती अल्लाह की। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तू गुलाम है, तू मुस्तफ़वी है। लिहाजा मुसलमान अकीदा तौहीद वाला कभी तंग नज़र नहीं होता, वो बड़ी बात करता है, बड़ी सोच रखता है, बड़े इरादे करता है, बड़े मंसूबे बनाता है, उसकी उठान बड़ी होती है, उसका बाकपन बड़ा होता है, उसका बात करना बड़ा वसत रखता है, उसके ज़रफ़ में बड़ी गुंजाइश होती है। दूसरी बात यह है कि अकीदा तौहीद
इंसान के अंदर बला की गैरत पैदा करता है। इसलिए कि अकीदा तौहीद का मानने वाला इंसान ये अच्छी तरह जानता है कि तमाम ताकतों का मालिक अल्लाह ताला है, उसमें इज्जत नफ्स पैदा होती है। वो किसी को खातर में नहीं लाता, वो कहता है मैं किसी से क्यों डरूं, मैं किसी दुनियादार के सामने सहमा सहमा क्यों रहूं। वो किसी मकाम पर भी अपनी इज्जत नफ्स को दांव पे नहीं लगाता, क्योंकि ताकतों का मालिक तो अल्लाह है, अल्लाहु अकबर है, बाकी सब इंसान छोटे हैं, पस्त हैं। को बड़ा है तो सिर्फ अल्लाह जल्ला शान, या वो बड़ा है जिसे रब बड़ाई अता करे, जिसे अल्लाह इज्जत अता करे, जिसे अल्लाह विकार अता करे, जिसे अल्लाह तबारक व तआला शान अता करे। फिर तीसरी बात यह है कि अकीदा तौहीद इंसान के अंदर आजजी पैदा करता है, मुतकब्बिर नहीं होने देता, क्योंकि उसका ख्याल होता है इंसान का कि मेरे पास जो कुछ भी है मेरे रब का है, जाती तो है ही नहीं, किसी गुरूर का शिकार नहीं होता। उसके पास तो नेमतें बढ़ती जाती हैं तो पेशानी उसकी रब के हुजूर झुकती जाती है। अल्लाह ताला उसको अता करता जाता है तो जैसे जैसे दरख्त को फल लगता जाता है टहनियाँ झुकती जाती हैं, उसकी आजजी में इजाफा होता जाता है। और रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो अल्लाह की रज़ा के लिए आजजी करे अल्लाह उसे इज़्ज़त अता फरमाता है। अकीदा तौहीद इंसान के अंदर इज्ज़ पैदा करता है, उसके मिजाज में झुकाव पैदा करता है, अनानियत तकब्बुर इन बीमारियों से उसे निकाल देता है। चौथी बात यह है कि अकीदा तौहीद रखने वाला इंसान वो जानता है, वो इस बात को समझता है, उसका जहन बन जाता है कि मुझे कभी भी अकीदा तौहीद का रखने वाला इंसान कभी भी नाइंसाफ नहीं होता, जालिम नहीं होता, वो आदिल होता है, नाइंसाफ़ी नहीं करता। क्योंकि उसे पता होता है अगर मैं थोड़ी सी यहाँ नाइंसाफ़ी करूँगा तो मेरा मालिक मुझे देख रहा है, सुबह क़यामत इंसाफ कर देगा, हर जुल्म का हिसाब देना पड़ेगा मुझे, क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर हाजिर होना है। लिहाजा अकीदा तौहीद इंसान को मुनसिफ मिजाज बना देता है। अल्लाह रसूल के मानने वाले कभी भी जालिम नहीं होते, नाइंसाफियाँ नहीं करते। फिर पांचवी बात यह है कि अकीदा तौहीद का मानने वाला शख्स जो होता है ना, कभी मायूस नहीं होता, उसका दिल नहीं कभी टूटता, उसके मिजाज के अंदर कभी कमज़ोरी वाकया नहीं होती, इसलिए कि वो उस रब का मानने वाला है जिसने कहा है ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीया। तुमने कभी अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना, अल्लाह सारे गुनाह माफ़ फरमा देगा। तो अकीदा तौहीद इंसान के मिजाज को शगुफ्ता रखता है, खिला हुआ रखता है, ताज़ा दम रखता है, उम्मीदें हर वक्त बरकरार रहती हैं, मिजाज हर वक्त ताज़ा रहता है, तबीयत में हर वक्त उठान रहती है, कुछ करने का जज्बा हर वक्त बेदार रहता है, सुस्तियों से, नकाहतों से, कमज़ोरियों से, कमज़ोर बातों से अकीदा तौहीद का मानने वाला बचा रहता है, रूहानी ताजगी नसीब होती। छठी बात, अकीदा तौहीद रखने वाले आदमी के अंदर अज़्म बहुत होता है, हौसला बहुत होता है। क्यों? इसलिए कि अकीदा तौहीद रखने वाला आदमी जो काम भी करता है रब की रज़ा के लिए करता है, जो काम इंसान दुनियावी लालच के लिए करे, हिरस व हवस के लिए करे, वो काम बंदे को थका देते हैं, महदूद कर देते हैं, कमज़ोरी उसमें ज़ाहिर होती है। लेकिन जब बंदा रज़ाए इलाही के लिए निकलता है फिर आज़्म है, हौसला है, फिर तो इंसान जान भी खुशी खुशी दे देता है, फिर तो सर कटाने में भी लुत्फ़ आता है। वो किसी ने कहा था कि ग़ुलामान मोहम्मद जान देने से नहीं डरते, ये सर कट जाए या रह जाए कुछ परवाह नहीं करते। अकीदा तौहीद ने मजबूत कर दिया है, अज़्म पैदा किया है, हौसला पैदा किया। और सातवीं बात ये कि अकीदा तौहीद इंसान को कमज़ोरी से निकालता, बहादुर कर देता है बंदे को, इसलिए कि वो ज़बरदस्त ताकत वाले रब का मानने वाला है, वो अल्लाह जल्ला जलालुहु का मानने वाला है, वो अल्लाह जल्ला शानुहु का मानने वाला है, अल्लाहु अकबर का मानने वाला है। लिहाजा उसके अंदर बहादुरी होती है, वो बुज़दिल नहीं होता, वो कमज़ोर बात नहीं करता,
उसके लहजे का दबदबा बताता है कि इसके पीछे जो ताकतें हैं वो अजीम हैं। किसी अजीम को मानने वाला, अल्लाह रसूल की मदद और नुसरत का दामन इसने थामा हुआ है, और ये जिधर जाता है अल्लाह ताला इसकी मदद फरमाता है। और फिर आठवीं बात ये है, अकीदा तौहीद इंसान के अंदर बेनियाजी पैदा करता है, कनात पैदा करता है। इंसान समझता है कि इज्जत हो, हुकूमत हो, रिज्क हो, ये तो अल्लाह के हाथ में है, लिहाजा वो बंदों की, दुनियादारों की, मालदारों की, साहिब इक्तदार लोगों की इतनी परवाह नहीं करता। असी किसी दे कुछ नहीं लगते, ना कोई साडा दर्दी। वो कहता है सब तो अल्लाह ने देना है, मैं रब रसूल की बारगाह की तरफ रुजू रखूंगा, मैं इधर उधर दुनियादारों के दरवाजे पे शाने बेनियाजी। इसलिए आप कभी देखें अल्लाह के बंदों को, हजरत अबू उबैदा बिन जर्रा, जनाब अबू जर गिफारी, सैयदना फारूक आजम, हजरत मौला अली शेर खुदा अलैहि मुरिदवान, कभी इनको देखें, लिबास सादा, अंदाज सादा, लेकिन क्या शान है, क्या अंदाज है। अल्लाह तेरे बंदों की क्या आजमत है, जहां बैठते हैं रौनकें निराली हैं, जो इरादे करते हैं उन इरादों में ताकतें खुदाई हैं, बेनियाजी है, बेपरवाह हैं दुनिया से, अपने रस्तों का तायुन खुद करते हैं, हवाओं के रुख फेर देते हैं। अकीदा तौहीद ने बेनियाज कर दिया। इकबाल कहने लगे, दुआलम से करती है बेगाना दिल को, अजब चीज़ है लज्जत आशनाई, जब से मालिक तेरे साथ आशना हुए हम तो दुनिया से बेनियाज हो गए, बेगाना हो गए। और फिर नौवीं बात ये है कि अकीदा तौहीद का मानने वाला कानून का पाबंद होता है, इसलिए कि उसे पता होता है मेरा अल्लाह हर हाल में मुझे देख रहा है। उसे पता होता है अल्लाह जाहिर को भी देखता है, बातिन को भी देखता है। लिखा होता है ना, कैमरे की आँख आपको देख रही है, मोहतात रहना। तो जिसे ये यकीन कामिल हो मेरा रब मुझे देख रहा है, किसी कानून के ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करता, अपनी हरकत को, सकनात को, सुबहों को, शामों को, जलवतों को, खलवतों को अल्लाह रसूल के कानून का पाबंद रखता है, क्योंकि अकीदा है तौहीद का मानने वाला है। और दसवीं बात ये कि अकीदा तौहीद इंसान के अंदर खुव्वत और मुसावात को पैदा करता है। इंसान समझता है ये सारी मखलूक अल्लाह की पैदा करता है, वो किसी को हकीर नहीं जानता, लोगों से प्यार करता है, रब की मखलूक उसे अच्छी लगती। अलखल्क व यालुल्लाह, हुजूर ने फरमाया मखलूक अल्लाह का कुंबा है। जब वो अकीदा तौहीद का कायल होता है फिर अल्लाह की मखलूक से प्यार करता है, फिर मुसावात करता है, फिर इंसानों को हकीर नहीं जानता, फिर वो अल्लाह के बंदों को, मुसलमानों को, रसूल करीम के गुलामों को गुलामी की निस्बत से साथ बिठाकर फ़ख्र महसूस करता है। किसी भी मुसलमान सही उल अकीदा को पास बिठा के उसे घुटन महसूस नहीं होती। ये 10 बातें ऐसी हैं जो रूह को ताज़ा कर दें, जो तबीयत में एक नौरानियत पैदा कर दें, जो मिजाज को शगुफ्ता कर दें। ये कब नसीब होती हैं? जब अकीदा तौहीद मिलता है। 10 बातें अर्ज की हैं, अल्लाह ताला मुसलमानों में ये पैदा कर दे, हमारे दिलों को ठंडा कर दे। और आप यकीन करें, अगर ये 10 बातें पैदा हो जाएं तो एंजाइटी भी गई, डिप्रेशन भी गया, टेंशन भी गई, और ये जो कहा जाता है कि फ़लाँ मेरी बात नहीं सुन रहा, फ़लाँ मेरा ख्याल नहीं रखता, इन सारी बातों से इंसान गया। जिसके पीछे रब रसूल हो उसे किसी और की हाजत रह ही नहीं जाती। अल्लाह तबारक व तआला अकीदा तौहीद और रिसालत की मजबूती अता करे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।